हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज बाबा आए हैं, ये हमें कुछ एक्टिविटी करके दिखाने वाले हैं। तो बाबा बताएंगे इसके बारे में, ज़्यादा मुझे कुछ आइडिया नहीं है। हाँ बताइएगा बाबा, क्या क्या करके दिखाने वाले हैं आप? ये जल नीति है नाक के द्वारा। फ्रेंड्स देख रहे हो, बाबा एक नाक से पानी अंदर डाल रहे हैं, दूसरे से बाहर निकाल रहे हैं। इनका कहना यह है कि इससे हमारी आँखें, नाक, कान सब एकदम तंदुरुस्त रहेंगे, इनमें कोई बीमारी नहीं होगी। तो इसकी भी हम प्रैक्टिस करेंगे। मुझे भी नहीं आता है बट मैं सीखूंगी इसको। अब ये दूसरे नाक से कर रहे हैं और इधर वाले से इसको आउट करेंगे। बहुत अच्छा, मीन्स हमारा नाक प्रॉपर क्लीन हो जाएगा अंदर तक। और हमारा मेन एम यही है कि हमारे शरीर की अंदर की सफाई होनी चाहिए। कई लोगों को नजला वगैरह होता है, तो वो करेंगे तो आई थिंक उनके लिए बहुत बेटर रहेगा। ठीक होंगे, इससे मजबूत होंगे और रोशनी बढ़ेगी आंखों की। 6x6 हो जाएंगे, किसी कम है वो। ओके फ्रेंड्स, आप इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। मैं भी इसको ट्राई करूँगी आज से। लो करो, आज से साल उम्र होगी। अच्छा बाबा, इसको करने से ये बताइएगा कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होती है? कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा, पुस्तक ले आया हूँ मैं, इसीलिए मतलब इसका बताने के लिए। जैसे पानी कहीं दिमाग में चढ़ जाए, कुछ और ऐसा हो जाए? नहीं, कुछ नहीं होगा। हल्का सा बस ये देखा मैंने, ये नोटिस किया कि बाबा की आंखों में से थोड़ा सा पानी निकल रहा है। बस, और तो गेट की सफाई होती है। वो बता रहे हैं कि ये बहुत अच्छा रहता है, हमारी आंखें क्लीन हो जाती है अंदर से। फ्रेंड्स, बाबा का कहना है कि ये एक पुस्तक लेके आए हैं कि ये जो जल नीति करने से बहुत ही ज़्यादा अच्छा असर पड़ता है हमारे दिमाग, हमारे शरीर पर। इनका कहना है कि दमा रोग है वो भी इससे ठीक हो जाता है। पेट हमारा हल्का रहता है, पाचन शक्ति हमारी मजबूत बनती है। और पाचन शक्ति अगर हमारी अच्छी होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारा मेटाबॉलिक रेट है वो भी इंक्रीज होगा और हम हेल्दी रहेंगे।